जब भी आपको खांसी होती है, कफ होता है, तो आप उसको ठीक करने के लिए कफ सिरप लेते हैं। लेकिन दोस्तों, आपने एक चीज नोटिस की होगी कि कफ सिरप पीने के बाद आपको नींद जैसा लगता है। ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है कि आप किसी भी तरह का कफ सिरप लेते हैं, उसमें एंटी एलर्जिक दवा के तौर पर एंटीहिस्टामिनिक दवा होती है, चाहे वो एक्सपेक्टोरेंट हो या कफ सप्रेसेंट हो। दोनों प्रकार के कफ सिरप में इस तरह की दवा होती है जो सेडेशन काउज करते हैं। इसीलिए जब भी आप कफ सिरप पिए तो आप किसी हैवी मशीन पर काम ना करें और किसी तरह का कोई बाइक या वाहन ना चलाएं। आप थोड़ी देर के लिए घर पे ही आराम करें। थैंक यू।